17-18 बार तो होना चाहिए क्योंकि टीन एज संगीत चलती है ना, 17-18 बार मतलब इतना ढीट होना पड़ता है कि एक बार मना कर दिया फिर ट्राई करूँ फिर ट्राई करूँ। बिल्कुल, जब दिल टूटता है तभी शायद असली प्यार बाहर आता है। और ऐसी हाफ गर्लफ्रेंड्स कितनी मिली है मतलब? अभी चल रहा है, देख लो आप लोग। थैंक यू सो मच, दैट्स अ ब्यूटीफुल सॉन्ग एंड धासु परफॉर्मेंस लेडीज एंड जेंटलमैन। एंड नाउ यू नो टॉकिंग अबाउट मोहित सूरी एंड हिज फिल्म्स, उसके सोलफुल म्यूजिक की बात ना हो ऐसा हो नहीं सकता। वी ऑल आर लविंग, अभी अभी लविंग द इवनिंग। बड़े अच्छे लोग, बड़े अच्छे, आधे लोग तो जवाब। कम ऑन अनुष्का शाने एंड ऑफ कोर्स यश नार्वेकर उनके साथ। ऋषि ओवर टू यू। कम कम कम, हल्ला रुकना नहीं चाहिए भाई। ट्रैक प्लीज। अपनी छत का स्लिपेशन मॉनिटर से Story, जैसा मैंने बात किया था अर्जुन से, श्रद्धा से, so this song कैसे लगा था, फिट हो जाएगा? Well, I think all credit goes out to Mohit
to Mohit Suri. I had actually worked on this song, and when I met Mohit, I played him, you know, a bunch of music, and he really liked this song. It originally was an English version. And, you know, God bless Mohit Suri's ears and his eyes, because he was like, just put some Hindi in it, and that was it. And, you know, I'm so, you know, humbled to be a part. It's just magical. We all loved it. Come on, show some love, ladies and gentlemen. Come on, make some noise. All right. You know, I'm sure the kind of romance you've seen across the globe, Bharatiya romance and international romance, kaise alag hai aur hamara wala kaise khas hai, tell us. I think romance is romance, wherever you are, man. Love is love. Love is love. Abhi karke dikhate international wala yahan pe. How many of you are all set for that? Come on, let's... तुम देख रहे हो, मैं वही देख ही रहा हूँ. यू नो द सॉन्ग इज अमेजिंग. थैंक यू सो मच फॉर दैट. एंड आई वोंट लेट यू लीव. आर यू श्योर यू गाइस आर सिंगर्स? नहीं ना? हाँ. आर यू अ सिंगर? यू लाइक फुल मूव्स एंड ऑल दैट. यू गाइस हैव टू परफॉर्म. शी इज लाइक, क्या पूछ रहा है यार, पूछ भी क्यों रहा है? नो सीरियसली. हाँ ठीक है, आई ट्राई एंड डू दैट. आप कुछ भी कर लो यार, यू सो गॉर्जियस, यू कैन मेस विद मी, डू व्हाटएवर यू फील लाइक डूइंग विद मी. सो यू गाइस, यू नो, वी विल प्ले द सॉन्ग वन मोर टाइम. And you got to show us some moves. Yeah? No, you have to do it. I won't let you go. Come on, guys. Come on, make some noise. You got to join us then. You got to join us then. You got to join us then. Please, come on. Half girlfriend bhi adhuri ho jayegi. Chalo, chalo. You got to show us some of your moves. Anushka, yeah? You'll have to come on. Both of you, both of you. Come on, come on, come on. Ladies and gentlemen, hands up in the air. Come on. Make some noise, yeah? Stay back, because yeah, we have another Dhasu performance. You want to have some water, so you can go have some water. Yeah. Kaisa laga? Come on, yaar, manobal badhate rahiye. Aapki manokamnaen puri hongi. Everyone.
से टूटे शिकवे सभी दे मिटा दो so much. Thank you. That was one dhamakedar performance. Yeah, jo. Aise kaise? Anushka, I won't let you go and this one's for you. The gorgeous lady, one more time. Please mere ko bolo, har kisi gaane mein itne acche se fit ho jana. And you're gelling well with so, you know, all the musicians, all the singers. Kaise kaise kya hai? Itni kaisi kadi, kya kehte hai? Pariksha, pratik, kya bolte hai? Pratigya. Don't help him. Aisi kaisi kadi pratigya kar li hai? She's like, what the hell is he saying, man? What do you mean by pratiksha? I don't understand there. So tell me how much, kya kya lag? I'm talking about your hard work, yeah? So please tell us something about your hard work. There are a lot of, you know, aspiring musicians over here. No, I don't know. I just sing from the heart and I just do, like, whatever I feel in the moment. Like, a lot of the things which we've done today weren't even planned. Like, we just take off and start jamming together. And so that's why it's so much fun. And that's why I believe everybody is loving you and your performance. Thank you so much. Thank Give it up for Anushka one more time, ladies and gentlemen. Bhai sahab, aap mujhe bataye, itna sara angst tha, bada sara pyar tha, romance tha, sab kuch tha. Ek saath kaise, kitni? Dil to toota hoga aap kabhi? Nahi, aisa zaruri nahi. Woh zaruri nahi hai. Maine to suna tha, dil tootta hai tabhi acha music nikalta hai. Yaar, inhone waise hi kar liya. Sorry. Kitne logon ka dil toda hai aapne, ladkiyon ka? Kaise sab? मैं कैसे बता दूं यार, मेरे दोस्त खड़े हैं वहां पे, इतने सारे हैं. अच्छा, दिल टूटा है या तोड़ा है? टूटा है ना, देख लेना ये दोस्त है ना, इनको मिलना. That was a thasu performance. Thank you so much, Anushka. Thank you so much. See you soon again, है ना. And now, ladies and gentlemen, जैसा मैंने प्रॉमिस किया था, हमारे स्टार्स यहां पर आ चुके हैं. पूछ रहे तो दो यार, आई नहीं रहा हूं मैं. अर्जुन कपूर बोले तो डोंट लव मी.
anymore. Thank you, Harsh. And now, ladies and gentlemen, for the grand finale, may I invite on stage someone who's given us some of the bestest love songs, the one and only Mithun! Halki si setting hum log yahan pe karenge, and uske baad, you know, you gotta watch this dhamake. How are you guys doing? जैसे हवाएं सांसों को,
से तलाशूं मैं तुमको जैसे कि पैर जमीनों को हंसना या रोना हो मुझे पागल सा ढूंढूं मैं तुम्हें सोचूं तो धड़कने तरसने लगती है तुमको जो देख लूं नम आंखें भी हौले से हंसने लगती है दिल से दिल का ये मेल सनम जो कल ये हो जाए कम हालात बिगड़ भी जाए अगर हम दोनों बिछड़ भी जाए अगर यादों के चांद शिकारे पर मैं तुमसे मिलने आऊंगा ओ कम ऑन व्हाट डू आई डू मैं फिर भी तुमको चाहूंगा इस चाहत में मर जाऊंगा मैं फिर भी तुमको चाहूंगा वेरी गुड टू बी हियर और इतने सारे लोग आए हैं इट्स अमेजिंग बहुत अच्छा मेरे को आपसे एक सवाल पूछना है पहले तो इतना कुछ अच्छा कमाल का बना दिया है आपने पहले इतना हल्ला हो रहा था अब क्या हो गया यार कम ऑन मेक सम नॉइज फॉर मिथुन एंड द सुपर क्रू थैंक यू एंड लेट मी टेल यू वन थिंग लेट मी कांग्रेचुलेट यू अवार्ड अभी आ नहीं पाया है लेकिन एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड जाता है आपको एंड द सॉन्ग ऑफ द ईयर इज ऑफ कोर्स फिर भी तुमको चाहूंगा फ्रॉम द मूवी जोर से एंड ऑफ कोर्स टॉकिंग अबाउट द लव थीम जहां मैंने आपको बीच में टोक दिया था वो जो लव थीम है मैंने सुना है उसको बुलाने से अर्जुन और श्रद्धा आते हैं सो यू विल हैव टू मेक सम नॉइज अदरवाइज मिथुन इज नॉट गोना प्ले दैट एंड बिफोर यू प्ले दैट कितना हार्ड वर्क वापस से गया इस सब के बीच में प्लीज टेल अस समथिंग अबाउट द म्यूजिक ईच एंड एवरी सॉन्ग इज लाइक वो हार में मोती होता है ना उस टाइप का आई डेफिनेटली विल इन फैक्ट इस पॉइंट पे आई वुड लाइक टू इट्स अ वेरी बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है हाउ दिस सॉन्ग केम टू लाइफ एक्चुअली
when Mohit Suri introduced me to the poet, कितने लोगों को इस गाने की लिरिक्स पसंद है? Do you like the lyrics of फिर भी तुमको चाहूंगा? You like the thought तुम मेरे हो इस पल मेरे हो? सर मतलब आज तो एक्टिंग करने वाले हैं एकदम एकदम डूड बन के. मनोज भाई कंग्रेचुलेशन फॉर द सुपर सक्सेस. एंड ऑफकोर्स हमने यहाँ पे ऑलरेडी एल्बम ऑफ द ईयर और सॉन्ग ऑफ द ईयर यहाँ अनाउंस कर दिया है. सो गिव इट अप फॉर द म्यूजिकल क्रू ऑफ दिस मूवी लेडीज एंड जेंटलमैन वन मोर टाइम. आई थिंक यू शुड स्पीक डेफिनेटली. हेलो मुंबई, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा. राइट. अच्छा आप में से कितने लोग हैं जो एक तरफा प्यार में यकीन रखते हैं? हाथ उठाइए. यस. ओ माय गॉड, टू मेनी पीपल. पीछे तक हाथ उठे हुए. बिल्कुल यकीन रखिए, क्योंकि अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो उस प्यार को किसी की मुहर की किसी के स्टैंप की जरूरत नहीं है दोस्त. तसल्ली अपनी अपने पास रखो, मुझे ये दर्द की रातें हैं प्यारी. तसल्ली अपनी अपने पास रखो, मुझे ये दर्द की रातें हैं प्यारी. ये मेरा इश्क है, मेरा रहेगा, जरूरत ही नहीं मुझको तुम्हारी. दोस्तों मैं फिर भी तुमको चाहूंगा कि पैदाइश मिथुन सर ने शायद आपसे शेयर किया हो, आज से 16 साल पहले कश्मीर में हुई थी. मैं कश्मीर के टूर पे था, काफी नौजवान था उस वक्त, तकरीबन 20-22 साल का था मैं, अभी भी हूं. शुक्रिया. और आज एक स्पेशल ट्रीट आप सबके लिए ये है, विद योर परमिशन मिथुन सर, कि हम आपको वो लाइनें सुनाएंगे जो ओरिजिनली आज से 16 साल पहले लिखी गई थी और जो लीड करती थी इस थॉट पे कि मैं फिर भी तुमको चाहूंगा. सुनेंगे आप लोग. इमेजिन कीजिए कश्मीर, शिकारा, चनार के पेड़, मोहब्बत, डल झील, रोमांस, इश्क. ये हरे दरख्तों के पत्ते जब शाखों से गिर जाएंगे, ये हरे दरख्तों के पत्ते जब शाखों से गिर जाएंगे, जब झील का पानी सूखेगा और सारे कमल कुमलाएंगे. ये अरे वाह क्या बात है, काफी जज्बात मेरे पहुंच रहे हैं वहां तक. जब झील का पानी सूखेगा और सारे कमल कुमलाएंगे, ये वादियां जब सो जाएंगी और आवाजें खो जाएंगी, मेरी जान मैं उस खामोशी में भी प्यार के नगमे गाऊंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा. पल भर जो तुम्हें ना देखूं तो धड़कनें तरसने लगती हैं. पल भर जो तुम्हें ना देखूं तो धड़कनें तरसने लगती हैं. तुम्हें सोच लूं तो नम आंखें भी हौले से हंसने लगती हैं. दिल से दिल का ये मेल सनम मुमकिन है कभी हो जाए कम. कुछ तुम मेरे जैसी न रहो, कुछ मैं न रहूं तुम सा जानम. हालात बिगड़ भी जाएं अगर, हम दोनों बिछड़ भी जाएं अगर, यादों के चांद शिकारे पर मैं तुमसे मिलने आऊंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा. बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू मोहित सर. उर्दू पोएट्री में एक चीज होती है जिसे बोलते हैं नज्म. तकरीबन 30 साल पहले साहिर लुधियानवी की एक नज्म थी, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, जो इतना सुपरहिट गीत साबित हुई. उन 30 सालों के बाद पहली बार मिथुन ने यह करिश्मा करके दिखाया है, एक नज्म को सुपरहिट गाना बना दिया. तो तालियां मिथुन के लिए, मोहित सूरी के लिए, अर्जुन के लिए और श्रद्धा के लिए भी. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू मनोज भाई. अर्ज किया है आपके लिए कि इतना अच्छा बोलेंगे तो मैं काम कहां से पाऊंगा, ये इतना अच्छा बोलेंगे मैं. अभी मैंने किया है एंड सिंस अदिति इज हियर आई वांट हर टू सिंग इट फॉर यू ऑल. सुनहरे में लगती हूँ सिर्फ
चला मैं फिर भी तुमको चाहूंगा मैं फिर भी तुमको चाहूंगा इस चाहत में मर जाऊंगा मैं फिर भी तुमको चाहूंगा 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 थैंक यू अदिति Thank you so much. Please give a round of applause for Altamash also. Thank you. You got to make some noise. Or other noise. How many of y'all want Shraddha to sing here tonight? Okay. I'm sure y'all will not be disappointed because she's going to do something and we're going to do something live.